الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمحلنا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بزرگوں اور دینی بھائیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کو ایک مکمل نظام کی شکل عطا فرمائی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ماننے والوں کو کسی بھی میدان میں تشنا نہیں چھوڑا ہے، یعنی ہر لمحے کو آپ کس طرح سے گزاریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی رہنمائی فرما دی۔ آج جنوری کی پہلی تاریخ ہے، حدیث کے اندر جب ہم پڑھیں گے حدیثوں کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی تعلیمات کو دیکھیں گے تو انہوں نے بھی یہ بات بتا دی ہے کہ اس دن کو کس طرح سے منانا ہے یا کیا طریقہ کار اصحاب نبی کا اس دن کے متعلق تھا۔ اس سلسلے میں دو باتیں ہم ذکر کریں گے۔ پہلی بات تو یہ کہ بعض لوگوں کی طرف سے بہت سارے میسیجز، بہت ساری باتیں منتقل کی جاتی ہیں واٹس اپ پہ، فیس بک پہ، کہ محرم ہمارا مہینہ ہے اور جنوری ہمارا مہینہ نہیں ہے۔ یہ باتیں بیان کی جاتی ہیں، بتائی جاتی ہیں۔ یہ تقسیم جو ہے، یہ تقسیم بہتر نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا خالق، اللہ خالق کل شیء، ہر چیز کا خالق اللہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورج کو بھی بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے چاند کو بھی بنایا ہے، دونوں چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے تخلیق فرمایا ہے۔ اس لیے ہم کوئی نہیں ہوتے کہ ہم اللہ کی مخلوقات کے درمیان تقسیم کریں۔ یہ جو مہینہ ہے، یہ جو نیا سال ہے، اس نئے سال کو تقسیم کیا گیا ہے سورج کی جنتری کے ذریعے سے، یعنی ایک سولر سسٹم ہے اور ایک کو لونر سسٹم بولتے ہیں، شمسی تاریخ، قمری تاریخ۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اسلام میں اہمیت قمری تاریخ کو حاصل ہے، صحابہ کے عمل سے، قرآن پاک کے اشارے سے یہ باتیں سامنے آتی ہیں۔ فرمایا یسألونک عن الأهلة قل هي مواقیت للناس والحج، کہ چاندوں کے بارے میں، یعنی اسلامی مہینے کی پہلی تاریخ کے بارے میں صحابہ سوال کرتے ہیں تو بتائیے کہ حساب و کتاب کا یہ ذریعہ ہوتی ہے، تو جو اہمیت دی گئی ہے وہ قمری کیلنڈر کو دی گئی ہے، جس کو آپ اگر اس نیت سے اسلامی کیلنڈر کہہ لیں تو بات درست ہے، اچھی ہے۔ لیکن تقسیم اب ایک چیز کو دوسرے کے حوالے کر دیں اور دوسری چیز کو آپ لے لیں، یہ قطعاً درست نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بات ارشاد فرمائی، فَمَحَوْنَا آیَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آیَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ۔ چاند، سورج، رات اور دن، دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے سے عدد السنین، سالوں کی تعداد کاؤنٹنگ کر سکیں، والحساب اور حساب و کتاب لگا سکیں۔ دونوں کے مقصد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی اس آیت میں بیان فرمایا، الشمس والقمر بحسبان، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر کردہ اصول و ضوابط کے تحت چاند اور سورج گردش کرتے ہیں۔ ہمارے اسلام میں اور شریعت میں دونوں کو یکساں اہمیت حاصل ہے۔ نمازوں کے اوقات آپ دیکھیے تو نمازوں کے اوقات کا تعین ہم سولر سسٹم کے ذریعے کرتے ہیں۔ قرآن میں بھی کہا گیا اقم الصلاۃ لدلوک الشمس وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، یہ سارے قرآن کی آیتیں ہیں۔ تو خلاصہ یہ کہ جو ہم اوقات کا تعین کرتے ہیں اس میں ہم سولر سسٹم کا اعتبار کرتے ہیں، اور ایام کا تعین ہم چاند کے ذریعے سے کرتے ہیں۔
इबादात में, नमाज में भी सोलर सिस्टम का एतबार है, रोज़े में भी सोलर सिस्टम का एतबार है, महीने का तायुन चाँद के ज़रिए से करते हैं। लेकिन जब हम आ जाएं रोज़े के तायुन के मुताबिक, तो फरमाया तुलूए शम्स से ग़ुरूब आफ्ताब तक, तो शरीयत में दोनों का यकसा एतबार है। इसमें अगर आप ये कहते हैं कि मुहर्रम हमारा महीना, जनवरी दूसरों का महीना, तो ये दुरुस्त बात नहीं है। दोनों चीज़ें अल्लाह की पैदा करता हैं, दोनों चीज़ें हमारी हैं, हमारी गैरों की नहीं, हमारी। अलबत्त जो खुराफात की जाती है वो आप मुहर्रम के नए साल के मुबारक महीने में करें वो भी गलत है, बेजा है, हराम है, और आप जनवरी में करें तब भी गलत है। कोई आलिम दीन ये नहीं कह सकता है कि आप मुहर्रमुल हराम के ज़रिए से शुरू होने वाले नए साल को गैरों के तरीके पर सेलिब्रेट करें, इसकी इजाज़त आपको कोई नहीं दे सकता। ये चीज़ आप जनवरी में करें या ये चीज़ आप मुहर्रम में करें, नाजायज़ तो नाजायज़, उसे नाजायज़ ही कहा जाए। लेकिन ये इस तरह की तकसीम जो हमारे अहबाब की तरफ से की जाती है, ये क़तअन दुरुस्त नहीं है, कुरान के ख़िलाफ़ है। लेकिन हमने बताया कि हमको जो रिवाज देना है, हमको जो फ़रोग देना है, वो कमरी तारीख को देना है, क्योंकि उसकी फजीलत अहादीस के अंदर आई है। लेकिन तकसीम नहीं करना, हमको ये नहीं कहना कि भाई ये चीज़ तुम्हारी है तुम ले लो। क्यों तुम्हारी है? अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में दोनों के मकासद को ये बयान फरमाया कि दोनों का मकसद ये है कि आप सालों की गिनती और काउंटिंग करते हैं दोनों के ज़रिए से, चाहे वो चांद हो और चाहे वो सूरज हो। तो शरीयत में दोनों को एक सा एतबार है। कमरी तारीख को फजीलत देने की वजह क्या है? उसकी वजह बहुत सारी है, मुफस्सिरीन ने उनको तफसीरों के अंदर बयान किया है। उसमें एक बहुत बड़ी मसलहत ये है कि जब हम कमरी तारीख को अहमियत देंगे तो अल्लाह की इबादत, उसके अहकामात पर अमल करने की मशक हर मौसम में हो जाए, क्योंकि हर साल में लगभग 10 दिन का डिफरेंस आता है हर साल में, और 3 साल में 1 महीने का डिफरेंस पैदा हो जाता है, और 33 साल में पूरे 1 साल का डिफरेंस पैदा हो जाता है। कमरी तारीख छोटी होती है। इसी तरह से ज़कात के मसले में भी इसी को अहमियत दी गई है, इसी पर अमल करना है हमें, क्योंकि इसके ज़रिए से जब हम इस पर अमल करेंगे तो चूंकि चांद का महीना छोटा होता है इसलिए इसमें गरीबों का फ़ायदा होगा, गुरबा का फ़ायदा होगा, जल्दी जल्दी साल बदलेगा और फटाफट आप ज़कात अदा करेंगे, गरीबों की जल्दी जल्दी मदद हो जाएगी। इसके अलावा बेशुमार हिकमतें हैं, मसलहतें हैं, जिसकी बुनियाद पर मजहब इस्लाम में फौकियत, अफजलियत और बरतरी कमरी कैलेंडर को हासिल है। हम आपसी बोलचाल में जहाँ पर हमारे दफातर हैं, जहाँ पर हमारे कागजात हैं, जहाँ पर हमारे रजिस्टर हैं, वहाँ पर हम इसको अहमियत देंगे, लेकिन जहाँ हम अपने गैर मुस्लिम भाइयों के साथ रहते बसते हैं, मुफ्ती शफी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि वहाँ पर अगर इस चीज़ को लिखा जाता है, पढ़ा जाता है, तो ये चीज़ भी नाजायज़ नहीं है। कुरान से इसका सबूत है, कुरान पाक की ये आयत हमने पढ़ी, ये अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी गर्ज़ व आयत बयान की। और हर चीज़ का खालिक अल्लाह है। बाज़ तकसीमें ऐसी हैं जिनको हमने बहुत ही गलत अंदाज से तकसीम किया है। एक तो हम दीनी तालीम दुनियावी तालीम की तकसीम करते हैं, हालांकि कुरान और अहादीस में इसका कहीं तज़किरा ही नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफिया, ए अल्लाह हम इल्म नाफे का सवाल करते हैं। और अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्ना नऊदु बिका मिन इल्मिन ला यनफा, हर वो इल्म दुनियावी है जो फ़ायदा ना दे। मिसाल से यूँ समझिए कि जैसे एक किसान मेहनत करके, खेती बाड़ी करके, खून पसीना बहा करके गल्ला पैदा करता है, चावल निकलते हैं, उसको आप खाते हैं, तो ये क्या है? इल्म नाफे, ये दीनी इल्म है, दीनी, इसको दीनी इल्म कहा जाएगा। लेकिन आप चावल पैदा करें प्लास्टिक के ज़रिए से, तो ये क्या है? ये इसको आप कह सकते हैं दुनियावी इल्म। तो ये इल्म नहीं, ये एक फ़न, एक कारीगरी। तो इस इल्म से, इस तरह के इल्म से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी। आप डॉक्टर बन रहे हैं, आप इंजीनियर बन रहे हैं, आप कोई हिंदी पढ़ाई कर रहे हैं, उसके ज़रिए से आप दीन की खिदमत कर रहे हैं, किसी भी फील्ड में हैं आप, मसलन पुलिस में हैं आप, और उसके ज़रिए से उम्मत की फलाह के लिए काम कर रहे हैं, उम्मत की बहबूद के लिए काम कर रहे हैं, आपका ये मंशा है कि किस तरीके से इस्लाम सरबलंद हो जाए, आप जुल्म से नहीं बल्कि इंसाफ से काम रहे, तो कौन है ऐसा जो ये कह दे कि आपका ये इल्म दुनियावी है? कौन? और वहीं दूसरी तरफ एक आलिम है जो दीन का सौदा कर रहा है, जो दीन के सिलसिले में फरेब से काम ले रहा है,
तो कौन ऐसा है जो कह दे कि दीनी इल्म है? तो इल्म नाफे और गैर नाफे, सिर्फ ये फर्क नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया। दुनियावी इल्म, दीनी इल्म, ये एक ऐसी सख्त नापसंदीदा तफरीक है जिसको हमारे बाद अहबाब की तरफ से किया गया। ऐसा कोई चीज़ ऐसी नहीं। आप डॉक्टर हैं, लेकिन अगर आप उम्मत के हक में बेहतर काम करते हैं तो यही इल्म आपका आपकी आखिरत को संवारने का जरिया बनेगा। आप आलिम हैं लेकिन गुमराही का सबब बन रहे हैं तो यही इल्म आपका जहन्नम का जरिया बन जाए। इसलिए इस तरह की तफरीकात से खुदा के लिए आप पास आए। अब दूसरी चीज, जो इन मवाक़े पर खुराफात होती है वो कतअन जायज़ नहीं, कतअन दुरुस्त नहीं है। इसकी ईजाद 19वीं सदी से हुई। 19वीं सदी में एक रॉयल नेवी नामी शख्स था जिसके जवान थे, वो सफ़र किया करते थे, तवील सफ़र होते थे उनके, काफ़ी तवील, तो सेलिब्रेट किया करते थे, कभी अपना बर्थडे मनाते, कभी घर वालों का बर्थडे मनाते, तो कभी बच्चों का बर्थडे मनाते। उसके बाद जब इससे भी उनका पेट नहीं भरा तो उन्होंने अपनी बकरियों बिल्लियों का बर्थडे मनाना शुरू कर दिया। ज्यूस और क्रिश्चियंस जो होते हैं वो हर तरह से कोशिश करते हैं कि किस तरह से मुसलमानों के अकीदे को बर्बाद कर दिया जाए, उनकी प्लानिंग होती है और इसके तहत वो काम करते हैं। आपके सामने ऐसे अमाल पेश करते हैं, ऐसा मुजयन करके पेश करते हैं, आपको लगता है कि दीन पर अमल कर रहे हैं, लेकिन वो दीन नहीं होता। दरअसल ज़िन्ना लिन्नास हुब्बुश शहवात, फरमाया कुरान के अंदर की आमाल को मुजयन करके पेश किया जाए, इंसानों की ख्वाहिशात मुजयन करके। वो समझ ही नहीं पाएगा ये सही है या गलत, वो जान ही नहीं पाएगा। इसलिए मैं कहता हूँ जो अच्छे घराने होते हैं वो जिस तरीके पर एक फैमिली डॉक्टर रखते हैं, हर चीज़ में उससे मशवरा लेते हैं, उसी तरीके से अच्छे घरानों की ये पहचान होती है कि वो एक फैमिली आलिम रखते हैं, रूहानी मर्ज़ का इलाज उस आलिम के ज़रिए से करते हैं। आप किसी ऐसे आलिम को जो आपके बारे में हर चीज़ से वाकिफ़ हो अपने घर के लिए मुतय्यन करें, ताकि हर दीनी मामले में आप उससे रहनुमाई हासिल करें। कोई भी वो आलिम बाशरा हो, बासलाहियत हो, अल्लाह से डरने वाला हो, किसी ऐसे आलिम का इंतखाब करें जो हर मामले में आप ये क्यों नहीं करते? आपको जिस्म की बड़ी फिक्र रहती है लेकिन अकीदे की कोई फिक्र नहीं। आप अपनी सेहतयाबी के लिए फैमिली डॉक्टर मुतय्यन करते हैं, तजवीज़ करते हैं, लेकिन अकीदे की सेहतयाबी के लिए, रूह जो आपकी बीमार है उसको दुरुस्त और सही सालिम करने के लिए, आप इसके लिए क्यों नहीं किसी आलिम का इंतजाम करते? मैं कहता हूँ जिस पर आपको भरोसा हो लेकिन अल्लाह के लिए आप ये काम करें। ये काम आपको करना है कि फैमिली आलिम है कोई आपके घर का जो आपकी रहनुमाई करता है। तो वहाँ से शुरुआत हुई इसकी। फिर एक मरतबा दिसंबर में इत्तफाक हुआ कि दिसंबर पड़ गया, शिप पर वो लोग मौजूद थे, तो नौजवानों ने कहा कि हम नए साल का इस्तकबाल करेंगे हैप्पी न्यू ईयर कह के। इस्तकबाल किया, खूब शराब नोशी और खूब खुराफात की गई। आइंदा साल जब फिर दिसंबर आया और जनवरी आई, तो जनवरी में फिर से उन्होंने सेलिब्रेट किया और इस बार सीनियर अफसरान को भी उन्होंने दावत दी। तो सीनियर अफसरान, नाम याद रखिएगा, रॉयल नेवी नाम का शख्स था जिसने इस चीज़ को ईजाद, इस खुराफात को ईजाद किया है। तो बाकायदा दोबारा फिर से प्लानिंग हुई और 11:59 पे लाइट बुल की गई शिप की और 12 बजे लाइट ऑन की गई और बड़े अफसर ने, सीनियर अफसर ने माइक में लेकर के अपने पैसेंजर्स को हैप्पी न्यू ईयर कहा और मुबारकबाद की खुशामदीद कि हम नए साल को इस तरह से वेलकम कर रहे हैं। फिर उसके बाद आइंदा नेक्स्ट ईयर फिर से दोबारा वही प्लानिंग हुई। अब वो चीज़ फैल गई। जब फैल गई तो स्कॉटलैंड का साहिल, स्कॉटलैंड के साहिल पर बहुत सारे लोग जमा हुए, नामहरम औरतों के साथ, अपनी बीवियों के साथ, और जमकर खुराफात। एक मामूली सरकारी सर्वे के मुताबिक बताया जाता है कि हर साल न्यू ईयर की नाइट पर $70 अरब सिर्फ ड्रिंकिंग पर और $600 अरब म्यूजिक पर उड़ाए जाते हैं हर साल। इन्नल मुबद्दिरीना कानू इख्वान शयातीन, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं भाई। इसलिए मेरे भाइयों, इन खुराफात से आप बचें, चाहे मुहर्रम का नया साल हो या जनवरी का नया साल, ये दोनों हमारे अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता किए हैं, लेकिन इस पर मुहासबा हो, मुहासबा। फिर आज के माहौल में हम इसे सेलिब्रेट करें? कितने बड़े बड़े उलमाए कराम इस 2020 में चले गए दुनिया से, हमारे मदारिस बंद हैं, हमारी मस्जिदें बंद हैं, दीन पर अमल करने के लिए हमें रोका जा रहा है। आसाम की हालत देखिए, सारे मदारिस को बंद कर दिया गया और आप सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्या दिया है इस साल ने हमें? क्या हमारा दीनी फायदा हुआ है इस साल जो हम सेलिब्रेट करने के लिए चल दें?
मेरे भाइयों समझिए, कुरान कहता गैर अल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन ज़ुरिबत अलैहिम अद्दिल्लतु वल मस्कना। ये जो ज्यूज हैं, जो क्रिश्चियंस हैं, हमने इनके ऊपर बेचारगी को और जिल्लत को मुसल्लत किया। अल्लाह की तरफ से जिन पर बेचारगी और जिल्लत की मार मारी गई हो, उनके तरीकों में आप तरक्की नहीं तलाश करते। तरक्की तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में है, मुबारक दीन में, उनके तरीक़े में। आप गैरों के तरीक़े को अख्तियार करते। आपको क्या नहीं दिया इस्लाम ने, हर हर लम्हे रहनुमाई की। एक तीसरी और आखिरी बात कि इस मौके पर सुन्नत से क्या साबित, सिर्फ इतना साबित है, सिर्फ अब्दुल्लाह बिन हिशाम कहते हैं कि अस्हाब नबी को हमने देखा, अस्हाब नबी को देखा कि जब वो एक दूसरे से मुलाकात करते इस मौके पर। हदीस के अंदर आया कि इदा दखलती शहरतु अबिस सना, ये साल आता या महीना आता तो उनका तरीक़ा कार मुबारकबाद देने का ये होता। ये गौर से सुनिएगा, अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अमन व सलाम वल इस्लाम व रिज़वान मिन अर रहमान व जवाज मिन अश शैतान। कि अल्लाह ये जो महीना, मुबारक महीना आया है, ये जो मुबारक साल आया है, इसको हमारे लिए इबादत का जरिया बना, अपनी रजा का जरिया बना, आप हमसे राजी हो जाएं, खुश हो जाएं, और शैतान मरदूद की चालों से हमारी हिफाजत करो। अगर आपको इंग्लिश बोलने का शौक है, हैप्पी न्यू ईयर कहते हैं, तो इस हदीस को इंग्लिश में याद कर लीजिए। इंग्लिश के जरिए आप सेलिब्रेट करें, इस हदीस को इंग्लिश में याद कर लें, सवाब मिलेगा सुन्नत समझ कर। तो सिर्फ ये अमल, इसके अलावा अल्लाह की कसम हदीस से कोई भी तीसरा अमल साबित नहीं, दूसरा अमल साबित नहीं। आप इस अमल को करें अगर आपको सेलिब्रेट करना है तो। इसके अलावा अगर किसी भी अमल को आप करेंगे, पार्टी करते हैं या पैसे उड़ाते हैं, बेजा खर्च करते हैं, तो वो सारी की सारी चीज़ें हराम और नाजायज़। इंग्लिश में हैप्पी न्यू ईयर कहते हैं, इंग्लिश में उसके बदले में इस हदीस को कह दें, कितना सवाब आपको मिल जाएगा। मेरे भाइयों इन चालों को समझिए, गौर करिए, गौर करिए इन चीज़ों पर। आपके अकीदे को ख़राब किया जा रहा है, बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, इसलिए अपने अकीदे को महफूज रखिए और हर चीज़ में आप हदीस और कुरान से रहनुमाई हासिल कीजिए। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए, सुन्नत पर।